ये वीडियो देखने के बाद आप कभी भी अनसुनी आवाज को इग्नोर नहीं करेंगे। एल्बर्ट एक नए घर में शिफ्ट हो गया था। घर में एक कमरा था, लेकिन उस कमरे की एक अजीब आदत थी, वो जवाब देता था। हाँ, जब भी उस कमरे को कोई सवाल पूछता था वो जवाब देता था। एल्बर्ट को पता था दाल में कुछ काला है। एल्बर्ट ने पूछा, अंदर कौन है? गहरी आवाज आई, तुम्हारा भविष्य। एल्बर्ट डर गया, लेकिन उसने पूछा, इसका क्या मतलब है? धीरे से आवाज आई कि तुमने खुद ही डिसाइड किया था यहाँ आने का। एल्बर्ट भागता है, लेकिन तभी उसे पता चलता है कि कमरे का दरवाजा थोड़ा खुला है और धीरे धीरे अंदर से बंद हो रहा था।